সব লেটেস্ট আপডেট পেতে সাবস্ক্রাইব করুন আমাদের চ্যানেলে, আর বেল আইকনে ক্লিক করতে ভুলবেন না। নাগরিকত্ব সংশোধনী আইন আসবেই, কিন্তু তার জেরে কোনো রাজ্যের নিজস্ব আইন বা জনজাতির অধিকার খর্ব হবে না। কেন্দ্র অসম থেকে অনুপ্রবেশকারীদের তাড়ালেও তারা পাশের রাজ্যে ঢুকে বাঁচতে পারবে না। সোমবার গুয়াহাটিতে নেডা অর্থাৎ নর্থ ইস্ট ডেমোক্রেটিক অ্যালায়েন্সের চতুর্থ অধিবেশনে এমনই দাবি করলেন স্বরাষ্ট্রমন্ত্রী অমিত শাহ। অমিত এও জানালেন, সংশোধনী বিলে 2014 সালের 31শে ডিসেম্বরের তারিখ বেঁধে দেওয়া হচ্ছে, তাই নাগারে বিদেশ থেকে আসা হিন্দুদের মোটেই নাগরিকত্ব দেওয়া হবে না। 8 মুখ্যমন্ত্রীর সঙ্গে এ নিয়ে বৈঠকেও মিলিত হন অমিত শাহ। এই প্রথম উত্তর পূর্বে 8 রাজ্য একই রাজনৈতিক মঞ্চের শাসনাধীন। 2016 সালে যে লক্ষ্যভেদে নেডা জোট গঠন করেছিলেন তদানীন্তন বিজেপি সভাপতি অমিত শাহ, মাত্র 3 বছরের মাথায় সেই লক্ষ্য অর্জন করা গিয়েছে। কিন্তু নাগরিকত্ব আইন সংশোধনী বিল আনার পর নেডা ভাঙতে বসে, বিল পাশ না হওয়ায় নেডা রক্ষা পায়। এদিন নেডা চেয়ারম্যান হেমন্ত বিশ্ব শর্মা বলেন, NRCতে অনেক ভারতীয় বাদ পড়েছেন, বিদেশিদের নাম ঢুকেছে, নাগরিকত্ব সংশোধনী বিলে হিন্দুদের নাগরিকত্ব দেওয়ার প্রস্তাব নিয়েও অনেক আপত্তি উঠেছে। গঠনমূলক সমালোচনার মাধ্যমে সকলের মত নিয়ে ব্যাপারে সিদ্ধান্ত নিতে হবে। মেঘালয়ের মুখ্যমন্ত্রী কর্ণাট সাংমা বলেন, মেঘালয়ের নিজস্ব আবাসিক সুরক্ষা আইন আছে, 3 রাজ্যে ILP রয়েছে, আছে 6ষ্ঠ তফসিলি সংরক্ষণ। রাজ্যের আইন ও স্থানীয় জনজাতির অধিকার খর্ব করে যদি কেন্দ্রীয় আইন চাপানো হয় তা নিয়ে আমরা আশঙ্কায় আছি। অসমের NRC ছুটরা মেঘালয়ে ঢুকতে থাকলেও বিপদ, এই একই আশঙ্কা জানান নাগাল্যান্ড, অরুণাচল, মিজোরামের মুখ্যমন্ত্রীরাও। মিজো মুখ্যমন্ত্রী জোরামথাংমা বলেন, কেন্দ্র একতরফা কিছু করলে জনসংখ্যার বিন্যাসে বদল আসবে, প্রতিবাদ হবে। উত্তরে অমিত শাহ আশ্বাস দেন, কোনো অনুপ্রবেশকারীকে অসম থেকে পালিয়ে পাশের রাজ্যে ঢুকতে দেওয়া হবে না। 371 অনুচ্ছেদ উত্তর পূর্বের স্থায়ী ও বিশেষ ধারা, তা বজায় থাকবেই। রাজ্যগুলিতে জনজাতির স্বার্থ সুরক্ষিত করতে 6ষ্ঠ তফসিল ও স্থানীয় আইনে হাত পড়বে না। 2014 সালের 31শে ডিসেম্বরকে ভিত্তি তারিখ রেখে নাগরিকত্ব সংশোধনী আইন আনা হবে, তারপরে ভারতে ঢোকা কেউ নাগরিকত্ব পাবে না। নতুন নাগরিকত্ব পাওয়া, কেউ ইনান লাইন আইনের আওতায় থাকা, রাজ্যে বাড়ি কিনতে বা স্থায়ী বাসিন্দা হতে পারবে না। মুখ্যমন্ত্রীরা জানিয়েছেন, নিজের রাজ্যে গিয়ে সকলের সঙ্গে কথা বলে ফের বৈঠকে বসবেন। সাংবাদিকদের কাছে মণিপুরের মুখ্যমন্ত্রী বীরেন সিংহ বলেন, মণিপুরে তারা অসমের মতন NRC চান। RSSএর বক্তব্য, অসমে NRCতে কিছু ভুলভ্রান্তি আছে, সেগুলো শুধরে নিয়ে এগোনো উচিত, তবে সার্বিকভাবে NRCকে ইতিবাচক পদক্ষেপ বলে দাবি করছে তারা। দেখুন কি বললেন অমিত শাহ। दोनों की चिंता अलग अलग है, इनको लगता है कि NRC के अंदर काफी लोग छूट गए हैं और गहनता से NRC का काम होना चाहिए, और छोटे छोटे राज्यों की चिंता है, यहां से जो निकलते हैं वो हमारे यहां ना आए। ठीक है ना भाई लियो जी, ठीक कह रहा हूं ना मैं? मगर मैं दोनों को आश्वस्त करना चाहता हूं, एक भी घुसपैठिया आसाम के अंदर रह भी नहीं पाएगा और दूसरे राज्य में घुस भी नहीं, क्योंकि हम सिर्फ आसाम को घुसपैठे से मुक्त करना नहीं चाहते, पूरे देश को घुसपैठे से मुक्त करना चाहते हैं। जब मैं पूरा देश कहता हूं तो नॉर्थ ईस्ट के 7 राज्य भी आता है। हम पूरी चिंता करेंगे इसकी, इसकी कार्य योजना भी है, इसके लिए सारे राज्यों को भरोसे में लेने का भी हम काम करने जाने वाले हैं। मित्रों, अभी अभी संगमा जी ने चिंता व्यक्त करी, संगमा जी लाउडली बोलते भी है और बारीकी से सोचते भी है और थोड़े स्पष्ट वक्ता है। अच्छा हुआ संगमा जी आपने सार्वजनिक रूप से बात निकाल दी कि भाई सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल के लिए सारे नॉर्थ ईस्ट के राज्यों के मन में बहुत शंकाएं पड़ी हैं, क्या होगा 371 का, क्या होगा हमारे एक्ट जो बने हैं इनर परमिट के, इसका क्या होगा, कहीं इनर परमिट के एक्ट को सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल ओवरलैप तो नहीं कर जाएगा, ये सारी चिंताएं उन्होंने व्यक्त की। मैं स्पष्टता से कहना चाहता हूं
कि 370 और 371 ये दोनों के बीच में ऊपर नीचे के अलावे कोई संबंध नहीं। 370 के बाद 371 आता है, इतना ही रिश्ता है। आर्टिकल 370 टेम्पररी प्रोविजन था और 371 स्पेशल प्रोविजन है, नॉर्थ ईस्ट का अधिकार है, इसको कोई छूने नहीं। सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल भी 371 को सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल से भी हट नहीं होगा, इसकी चिंता भारत सरकार निश्चित रूप से करेगी। और जब हम सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल लाएंगे तो अभी आपके जो कानून बने हैं आपकी जनजातीय और सांस्कृतिक पहचान को सुरक्षित करने के लिए, वो सारे कानून जब के तस रहेंगे, वो आपका अधिकार है, उसमें कोई बदलाव भारत सरकार का नहीं। और तीसरी बात कही कि आते ही जाएंगे तो क्या होगा, मैं स्पष्ट कर दूं, सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल जो भारत सरकार की कल्पना में है उसमें 31 दिसंबर 2014 की कट ऑफ डेट हमारे मन में बहुत स्पष्ट है, 1 2014 31 दिसंबर तक जो आए हैं इनके लिए। तो मैं मानता हूं कि तीनों चीजें नॉर्थ ईस्ट के सभी राज्यों और नॉर्थ ईस्ट के सभी राज्यों की जनता के मन में स्पष्टता करने के लिए आज भाई संगमा ने मुद्दा उठाया, मैं तो आभार व्यक्त करता हूं। मीडिया को लगा मसाला मिल गया कि संगमा ने सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल पर सवाल उठाए, सवाल नहीं है, उनकी चिंता है और चिंता का समाधान करना भारत सरकार का कर्तव्य है। और आज मैंने ये भी स्पष्टता कर दी मित्रों, आज नेडा के चौथे कॉन्क्लेव के अंदर मैं यहां खड़ा हूं, आप लोगों के सामने खड़ा हूं, पूरे नॉर्थ ईस्ट के सभी राज्यों के विधायक और हिल काउंसिल के मेंबर्स, मंत्री, सांसद सब बैठे हैं। मैं कहना चाहता हूं कि हम नॉर्थ ईस्ट को अगले 5 साल के अंदर व्यवस्था के आधार पर भ्रष्टाचार विहीन बनाने के लिए द्रुत गति से, स्पीड से काम करना चाहिए। जितना भ्रष्टाचार पर चेक लाएंगे आपकी लोकप्रियता, लोक प्रतिनिधि के नाते बढ़ेगी, जनता आपके साथ खड़ी होगी और विकास के काम भी करेंगे। हम कहीं कांग्रेस ने जो परंपरा शुरू की थी इससे बाहर निकलने की हिम्मत करनी पड़ेगी। और दूसरा, मैं आपको स्पष्ट करना चाहता हूं कि सीमा पर जिस प्रकार की गतिविधियां देश के लोगों के लिए आहत करने वाली गतिविधियां चल रही है उस पर केंद्र की सरकार अब कठोर होने जा रही है। ड्रग ट्रैफिकिंग, हथियारों की स्मगलिंग और ह्यूमन ट्रैफिकिंग, तीनों चीजों पर हम चेक लाने जा रहे हैं, कठोरता के साथ काम करने जा रहे हैं। सभी मुख्यमंत्रियों से मेरा निवेदन है, विनम्र निवेदन है कि जहां जहां अंतर्राष्ट्रीय सीमा है आप भी भारत सरकार और अर्धसैनिक बलों का समर्थन कर एक पूरा सपोर्ट राज्य की ओर से दिखे। ये 500 किलोमीटर की हमारी सीमा है, अभेद किला बन जाए, हिंदुस्तान के अंदर परिंदा भी पैर न पड़ पाए, इस प्रकार की सीमा का सृजन। आने वाले दिनों में नॉर्थ ईस्ट डेमोक्रेटिक अलायंस ने कुछ नए इनिशिएटिव लेने चाहिए, जिससे मुझे लगता है आठों राज्य अपनी अपनी बात करेंगे। तो आप भी जानते हो, मैं भी जानता हूं कि हमारे राज्य छोटे राज्य हैं, बाकी राज्यों की तुलना आबादी भी कम है, मगर मैं आपकी स्ट्रेंथ है वो आप बताना चाहता हूं। उदाहरण के लिए मैं बात करना चाहता हूं कि नॉर्थ ईस्ट नेड़ा अगर माध्यम बनता है आठों राज्यों के बीच में कोऑर्डिनेटेड डेवलपमेंट का, तो क्या परिणाम आ सकता है। आज गुजरात से टूरिस्ट स्विट्जरलैंड जा रहा है, फ्रांस जा रहा है, यूरोप के देशों में जा रहा है, रशिया जा रहा है, नॉर्थ ईस्ट क्यों नहीं आ रहा है? क्योंकि उसको एक प्लेट पर रखकर नॉर्थ ईस्ट परोसा नहीं गया है। वो सिर्फ आसाम आएगा, काजीरंगा देखेगा और मेघालय की वादियां नहीं देखेगा, मणिपुर की घाटी नहीं देखेगा,
तो उसके दो दिन का वैकेशन नहीं होता है, 10-12 दिन का वैकेशन करने निकलता है। नॉर्थ ईस्ट के सारे टूरिज्म मिनिस्टर इकट्ठा बनकर एक नॉर्थ ईस्ट के टूरिज्म का पैकेज देश और दुनिया के सामने रख सकते हैं।